क्या आपने कभी सोचा है हवाई जहाज की खिड़कियां गोल क्यों होती हैं? पहले के समय में हवाई जहाज की खिड़कियां चौकोर हुआ करती थी, लेकिन चौकोर खिड़कियों के कोनों पर ज्यादा दबाव पड़ता था, जिससे दरारें आ जाती थी। गोल खिड़कियां दबाव को बराबर बांट देती हैं, इसलिए वे ज्यादा सुरक्षित होती हैं। इसलिए आज के सभी हवाई जहाजों में गोल खिड़कियां ही बनाई जाती हैं। इसलिए आज के सभी हवाई जहाजों में गोल खिड़कियां ही बनाई जाती हैं। ऐसे ही मजेदार फिजिक्स फैक्ट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।